दोस्तों भुटकी अपनी जादुई शक्ति से अचानक आसमान में उड़ जाती है। नीचे खड़ा एक लड़का उसे देखता ही रह जाता है, लेकिन भुटकी रुकती नहीं क्योंकि उसे अपने भाई को बचाने जाना था। अचानक एक दुष्ट वैम्पायर आता है और रोहन के शरीर से जादुई यंत्र निकाल लेता है और हंसने लगता है। इसी बीच भुटकी अपने भाई का हाथ पकड़कर गायब हो जाती है, लेकिन जैसे ही दोनों जाने ही वाले होते हैं, सामने दुष्ट बेताल और उसकी साथी लड़की प्रकट हो जाते हैं। वे असली यंत्र की मांग करते हैं। तभी छोटी भुटकी गुस्से एक तेज धमाके के साथ वह अपने जादू से उस दुष्ट लड़के को गिरा देती है और बेताल को अपनी शक्ति से कैद कर लेती है। फिर वह अपनी जादुई शक्ति से एक चमकदार जादुई गोला बनाती है और उसे आसमान में उड़ा देती है। अगले दिन भुटकी अपने भाई को बुलाती है। जैसे ही रोहन आता है, दादाजी दर्द का नाटक करने लगते हैं और उसे वही एक जादू यंत्र देते हैं। रोहन उसे लेने से मना कर देता है। आगे क्या होता है जानने के लिए लाइक करें दोस्तों।